डीटीएच एंड टीवी इन्फो में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में एक ट्रैक्टर का टैप है जो ट्रैक्टर का म्यूजिक सिस्टम है। इसको अंदर ये एक साइड में साउंड नहीं आ रही है, कोई ऐसी का प्रॉब्लम है, इसको सॉल्व आउट करेंगे। पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचाए। एक बार इस टैप का मैं सफाई कर लेता हूँ। पहले अंदर बहुत सारी डस्ट है ट्रैक्टर के ऊपर चलने के कारण। एक बार आपको साफ कर लेना है ताकि ये क्लीन करने के बाद में आप काम करने में थोड़ा इजी रहेगा। एक बार इसको आईसी को चेकआउट कर लेते हैं। पहले इसके वायरिंग कोई टूटी हुई हो वो आपको चेक करना है, जिसकी वजह आपको पता होनी चाहिए कि साउंड क्यों नहीं आ रहा है, रियल में आईसी गई है कि क्या है, जिसके अंदर आपको कंफर्म करना ज़रूरी है। एक बार आईसी को मैं खोल देता हूँ एक साइड में। ये पूरा सॉफ्टवेयर आपको खोलना पड़ेगा तभी आईसी बाहर आएगी। दोनों आईसीओ का साथ में ये हीट सिंक लगी हुई है, इसको खोलना है आपको। 4 स्क्रू लगे हुए हैं, इसमें जंग लगी हुई है, बहुत लंबे टाइम के बाद में खुली है ये, इसके लिए ये इसके अंदर ये ज़्यादा हार्ड है लेकिन जल्दी खुल जाती है, ऐसा कुछ है नहीं इसमें। एक बार इसको सेक्टर को साफ कर लेता हूँ। आईसी के सेक्टर में जितना भी मिट्टी है, एक बार इसको आईसी को बाहर निकालेंगे, कौन सा लीकेज है पता लग जाएगा। आपको पहला कंफर्म करना कि कौन सी साइड की आईसी गई हुई है, ये ज़रूरी है। ये आपको कस्टमर बता दे कि ये साइड में हमारा प्रॉब्लम है तो उसके हिसाब से कर लेना है आपको रिपेयर। मैं इसको पेस्ट लगा देता हूँ, बाद में इसको खोल दूँगा। पेस्ट लगा के खोलने से क्या कि थोड़ा इजी रहता है। मेरे पास में ये पंप है, पंप की सहायता से बाहर निकालेंगे और साथ में 35 वाट का ये आयरन है मेरे पास में। मैं छोटा आयरन यूज़ नहीं करता हूँ, बहुत लंबे टाइम से ऐसे आयरन यूज़ करता हूँ। आजकल बहुत अलग टाइप के आयरन मिलने चालू हुए हैं, बाज़ार में बहुत सारे आयरन हैं, आप इस सब जैसा यूज़ कर सकते हो, आपको सूटेबल हो उसके हिसाब से। मेरे को ये सूट है, 35 वाट का आयरन यूज़ करता हूँ। ये साथ में पंप है, पंप की मदद से आपको आराम से आईसी को बाहर निकाल सकते हैं। गर्म करोगे ये अंदर की साइड ये पेस्ट ये सोल्डिंग वायर खींच लेगा। एक बार आईसी को निकाल देते हैं। एक आईसी है, दूसरी आईसी फिर बाद में चेक करेंगे, पहले कंफर्म कर लेते। ये फूटी हुई आईसी है, ये आप देख सकते हो, इसके अंदर फूट गई है। आईसी फूटी होने के कारण से इसका साउंड बंद था। कि बारिश के दिनों में कोई पानी आनी कोई लगा होगा। इन सेटों के अंदर आपको हमेशा ध्यान रखना, आउटपुट के अंदर बॉडी को टच होते ही आपका ये सेट डेड हो जाएगा, कारण कि इसके अंदर बॉडी प्लस और माइनस इसकी सप्लाई है। तो ग्राउंडिंग ट्रैक्टर की बॉडी होती है वो ग्राउंडिंग में है, तो इसके साथ में टच होते ही ये ऐसी डैमेज हो जाती है। सबसे बड़ा कारण है ये ऐसी डैमेज होने का। आपको जो ही स्पीकर का वायर बॉडी से टच होगा आपकी ऐसी डैमेज हो जाएगी, ये कंफर्म आप मान के चलो। सबसे ज़्यादा ऐसी उड़ रही है तो आपकी वायरिंग की प्रॉब्लम है या स्पीकर के अंदर कोल्ड शॉर्ट है, ये 2 बड़े कारण हैं इसमें। एक बार रिशॉर्ट कर लेता हूँ इसको, आपको रिशॉर्ट कर लेना है। साथ में साथ आपस में कोई जुड़े नहीं पिन, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आराम से रिशॉर्ट कर ले। हमारे साइड में दुकान के साइड में क्या हाईवे निकलता है, इसके लिए एक्स्ट्रा साउंड है जो उसको इग्नोर करे, क्योंकि वो साउंड तो मैं बंद नहीं कर सकता हूँ, हाईवे है। हमारे साथ बने रहे और वीडियो को पूरा देखें ताकि सही जानकारी मिल पाएगी। आईसी उड़ने का रीज़न मैंने आपको बताया है। जब भी ट्रैक्टर या किसी भी व्हीकल के ऊपर ये टैप लगी हो तो आपको ज़रूरी है कि यहाँ बॉडी टच नहीं हो। ये मेरा एक कैपेसिटर ख़राब है, इसको बाहर निकाल दिया है। आपके पास में 2025 वाट का हो
तो भी लगा सकते हो, 1025 वोल्ट का है तो भी लगा सकते हो, 47 का हो तो भी लगा सकते हो। आपके पास में जो अवेलेबल है वो लगाना है ताकि हमिंग नहीं आए। इसमें बैटरी के ऊपर तो हमिंग का इतना कारण नहीं रहता है, लेकिन एसी पे चलने वाले साउंडों के अंदर हमिंग आती है ज़्यादा। ये एसी पे नहीं चालू हुई है, सिर्फ डीसी पे ऑपरेट है इस टाइम में, क्यों ट्रैक्टर पे बैटरी लगी होती है उसी के आधार पे ये काम में लेते हैं। एक बार वापस हीट सिंक लगा देता हूँ मैं इसको। पेस्ट लगाने से थोड़ा ये कूलिंग रहती है, ये इसको हमेशा लगाना चाहिए ताकि आईसी क्यों के लंबे टाइम चलाएंगे तो फिर गर्म होगी, इसके लिए ये एक्स्ट्रा लगाया जाता है। आपके पास में और लगाओ तो बेस्ट रहता है। इसके लिए आपको सही से वापस फिटिंग कर देना है। 4 स्क्रू लगेंगे इसमें। आईसी के दोनों सिरे में आपको ये एक होल दिखते हैं, वो उसमें बिठा देना है। ये LJ4440 है। आईसी के नंबर LJ4440 इस साउंड के अंदर लगे हुए हैं। आपको चेंज करके अगर ऐसा आपके पास में प्रॉब्लम हो तो ये आप खुद भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपको टेक्नीशियन के पास में ही काम कराना चाहिए ताकि आपको एक्स्ट्रा कोई वायरिंग टूटी है तो आपको नॉलेज में नहीं आएगा, तो ये बड़ी प्रॉब्लम होती है। आप इसको घर पे चलाना हो तो आपको एक्स्ट्रा एक 12 वोल्ट का ट्रांसफर लेना पड़ेगा जो डीसी वोल्टेज निकलता हो, तो आप घर पे भी इसको चला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। आपके इच्छा के अनुसार जैसा आपको चाहिए उस हिसाब से आप चला सकते हो। फ़िलहाल ये ट्रैक्टर पे है, ट्रैक्टर पे ये लगाई जाती है हमारे साइड में। सही से आपको फिटिंग कर लेना है वापस। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो आप हमारे चैनल पे देखते रहोगे। बहुत सारे वीडियो है, आप देख सकते हो प्लेलिस्ट के अंदर जाके। वापस आपको जैसे खोला था वैसे ही टाइट कर लेना है। इजी काम है, कोई बड़ा काम नहीं है, नॉर्मल काम है, आप भी कर सकते हो। इसके अंदर LJ4044 आईसी लगी हुई थी। एक बार 2 स्क्रू लगेंगे, इसको फिटिंग कर लेना अच्छे से। कोई वायरिंग टूटे नहीं, इस बात का ध्यान रखें। वायरिंग टूट गई तो फिर आपको वापस सही जगह लगाना ये नहीं बड़ी टेंशन वाली बात है। जानकारी होगी उनको, कोई तकलीफ़ नहीं है। टेक्नीशियन को किसी प्रकार का कोई टेंशन नहीं है, उनको रूटिंग है। और नए टेक्नीशियन हैं उनके लिए थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। वायरिंग टूटे नहीं, इस बात का ध्यान रखें आप। एक बार मैं फिटिंग कर लेता हूँ उसको। दो स्क्रू लगेंगे इसमें, आराम से आपको ये कर देना है रिपेयर। इजीली है, ऐसा कुछ बड़ा काम नहीं है ये। नए टेक्नीशियन हैं उनको विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। एक बार फिटिंग कर लेते हैं। इसके साथ में USB प्लेयर है और इसमें ब्लूटूथ भी लगा हुआ है और साथ में FM भी है। सब सुविधा है इसके अंदर। आजकल के नई टेक्नोलॉजी के भी सेट मिलने लग गए हैं। हमारे साइड में ये सेट ज़्यादा चलते हैं। ट्रैक्टर पे फिटिंग में थोड़ी आसानी रहती है, इसी कारण से ये ज़्यादा लगाए जाते हैं। हमारे साथ बने रहे, वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको सही से जानकारी मिल पाए। सेट हमारा कंप्लीट है, एक बार फिटिंग कर लेते हैं। स्क्रू लगा देना है आपको, जैसे खोला था वैसे ही फिट कर लेना है। कोई बड़ी बात नहीं है, ये नॉर्मल ही है। सेट हमारा ये कंप्लीट हो गया है, एक बार ऑन कर दिया है। कितने टाइम आप हमारे साथ बने रहे इसके लिए धन्यवाद। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें। पुनः आपका धन्यवाद।